फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ। आज मुझे अपना पुराना सा एक ये यूनिकॉर्न पाउच मिला है। मैं सोच रही हूँ कि साफ़ तो मैंने कर लिया है इसे, पर ये अंदर से इतना ज़्यादा खाली खाली लग रहा है। तो मैं सोची क्यों ना हम इसमें कुछ स्टेशनरी से रखे सामान। तो चलिएगा, पहले तो मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगी। तो मैंने इसे खोल तो दिया है और अब तो फिर हाँ, मैंने ये ऐसे कर दिया है। और हाँ तो गाइस, मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे इसका सारा का सारा दिखाऊंगी। तो ये है मेरा पेंसिल बॉक्स और मेरी बहन दिखाएगी इसको। ये यहाँ पे इसका पाउच है और ये यहाँ पे ये ऐसे पेंसिल वगैरह से रखने के लिए यहाँ पे ये ऐसी स्टेशनरी एक्स्ट्रा है कि हम इसमें जैसे कि स्केच कलर्स वो रख सकते हैं। तो देरी नहीं करें, तो अब हम ये फटाफट से सामान रखते हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये वाली एक्सेसरी भरूंगी। तो इसमें मैं रखूंगी एक डॉम्स की येलो वाली माय फेवरेट पेंसिल। एक डॉम्स की एक और फैशनेबल ये कलरफुल पेंसिल्स। नॉर्मल पेंसिल्स तो मैं इस मोटे वाले खाने में रखूँगी। अगर आपको ये चाहिए तो फिर आप ये यूट्यूब में ये आप अमेज़ॉन में सर्च करते हैं और इसकी ₹205 है। अभी आप ले सकते हैं, अभी भी मिल रहा होगा। इसमें और भी कलर्स, इसमें छोटा बड़ा और भी हैं। तो और फिर मैं रखूँगी अपने पेन्स जो मैं ट्यूशन में अपने यूज़ करती हूँ, जैसे कि ब्लू ब्लैक पेन। फिर मैं रखूँगी अपने पेंट ब्रश और बस। और फिर मैं रखूँगी अपनी तो फेवरेट पेंसिल। ये मिस्टर DIY की 0.2 पेन पेंसिल है और ये BTS वाली पेन पेंसिल है। तो मैं ये किया है। तो मैंने इनको तो भर ही दिया है गाइस। तो अब जो इसके साइड वाला है ना, अब हम इसको भरेंगे। तो इसको भरने में मेरी बहन मेरी हेल्प करेगी। इतो दो। तो मैं ये नटराज का यहाँ पे एक शार्पनर रख रही हूँ अच्छा सा। और अब अब मैं रखूँगी यहाँ पे एक डॉम्स की इरेजर। एक और रफली सी इरेजर। मैं हमेशा हर चीज़ एक्स्ट्रा रखूँगी इस बार, क्योंकि मैं एक और शार्पनर रख रही हूँ। वेट अ मिनट गाइस। तो गाइस, मैं ये रखने वाली हूँ जिसके ऊपर है इरेजर और पीछे है शार्पनर। तो अब मैं इसे यहाँ ऐसे पीछे की यहाँ नीचे की एक्सेसरी रखूँगी और ये मछली की पूंछ ये पेंसिल के पीछे लगाने के लिए। तो गाइस, अब मैं लूँगी, अब मैं ये जो इसके पीछे वाली साइड है ना, ये वाली, अब इसको भरूँगी। तो इसमें मैं रख रही हूँ ये अपने फेवरेट पेंसिल कलर्स 10 शेड्स, एक डायरी और ये दिखा, और कुछ स्केच पेन्स जैसे कि डार्क ब्लू स्केच कलर, ये this and this। तो गाइस, अब मेरी ये हो गया है और अब ये पूरा का पूरा मेरा भर गया है। वाव वाव। तो गाइस, थैंक यू टू वॉच माय वीडियो। मुझे लगता है ये ज़्यादा अच्छी नहीं बनी होगी वीडियो, पर आई होप मैं नेक्स्ट अनबॉक्सिंग की वीडियो अच्छी बनाऊँ। आज से मैंने सोचा कि मैं अपनी अनबॉक्सिंग की भी वीडियोस बनाऊँ, क्योंकि मुझे अनबॉक्सिंग करना बहुत अच्छे से आता है। और अब फाइनली मैं अपनी बहन को लूँगी। इतिका, कम हियर। This is my cute sister. Her name is Itika. Oh. नहीं,
कल इसका बर्थडे था, 22 दिसंबर 2023 चल रहा है, और कल मेरी बहन का बर्थडे था, और कल हमें बहुत ही मज़ा आया। और अब ये हो गई है मेरी बहन 2 साल की, इसका नाम है इतिका, और अब ये अगले साल से स्कूल जाने लगेगी। इतिका हाय देताली, अभी उसका मूड नहीं है, तो बाय गाइज, थैंक यू टू वॉच माय वीडियो। नाउ यू विल सब्सक्राइब, लाइक एंड फॉलो माय वीडियो, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। आई होप कि मैं बहुत ही सारी अपनी अनबॉक्सिंग की वीडियोस बनाऊँ, ताकि आपको इतना मज़ा आए, इतना ज़्यादा मज़ा आए ना, कि मैं अपनी वीडियोस बनाती रहूँ, और आप इतने सारे फॉलोवर, सब्सक्राइब, लाइक सब कुछ करेंगे। Bye guys, thank you to watch my video. Bye.